फैशन प्रो गाड़ी की ऑयल लेवल चेक करने वाली। ठीक है, पहले आप इसको किक को ऐसा पीछे लेंगे, इधर जगह मिल जाएगा, फिर ऐसा हाथ से ये काला वाला जो नट है ये ऐसा लेफ्ट साइड से खोलेंगे। ठीक है, खोल के धीरे धीरे इसको बाहर ऐसा निकाल करके इसको पहले साफ कपड़े से ऐसा साफ कर लीजिए। ठीक है, इसको ऐसा साफ करने के बाद पूरा क्लीन हो जाएगा। क्लीन होने के बाद में फिर ऐसा सीधा ऐसा इसको अंदर डाल के फिर इसको नट धीरे धीरे टाइट कीजिए। नट इसको टाइट करने के बाद फिर से वापस खोल के फिर ऑयल लेवल चेक किया जाता है। ठीक है, ये अभी नट खोल के बाहर निकाले आप, फिर देखिए, अभी देखिए ये यहाँ तक ऑयल है ना, ऐसे हाथ पे भी रख के देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा। ठीक है, ये यहाँ तक पूरा ऑयल लेवल है, ऐसे ही ऑयल लेवल चेक किया जाता है। अगर यहाँ तक कम रहेगा तो समझिए कि ऑयल कम है, फिर आपको ऑयल चेंज करना पड़ेगा। अगर यहाँ तक लेवल ठीक है, ये ऑयल ऐसे हाथ पे रख के देखेंगे पूरा एकदम क्लीन है, काला नहीं है, तो समझ आए ऑयल ठीक है थिकनेस में। सुबह के टाइम में, रात को गाड़ी खड़ी रहती है, सुबह के टाइम में मॉर्निंग में चालू करने से पहले आप ऑयल का लेवल चेक करेंगे तो और परफेक्ट रहेगा, सही रहेगा। उसमें आपको क्लियर बताएगा ऑयल इंजन में कितना है, नहीं है, कम है, क्या है। ठीक है, वापस से इसको ऐसे लगा करके टाइट कर देगा। ओके।